बुद्धिमान चिड़िया। एक जंगल में टुनी चिड़िया अपना घर बनाकर रहा करती थी। वह बहुत परेशान रहा करती थी क्योंकि उसी जंगल में एक कालिया सांप भी रहता था जो टुनी चिड़िया के अंडों को चुरा कर खा जाया करता था। टुनी चिड़िया इस बात से बहुत परेशान रहा करती थी कि वह अपने अंडों को कालिया से कैसे बचाए। एक दिन टुनी चिड़िया को एक उपाय सूझा। वह जंगल के नजदीक एक महल की तरफ उड़ चली। उड़ते उड़ते वह रानी के कमरे में जाकर बैठ गई। उसने देखा कि रानी के गले का सोने का हार वहीं पड़ा है। टुनी चिड़िया ने सोने के हार को अपने मुंह में दबाकर उड़ गई। टुनी को हार ले जाता रानी के सिपाहियों ने देखा। सिपाहियों ने टुनी चिड़िया के पीछे पीछे जंगल पहुंच गए। टुनी चिड़िया ने रानी के सिपाहियों को आता देख रानी के गले का सोने का हार कालिया सांप के घर में गिरा दिया। हार को गिरता देख रानी के सिपाही उस पेड़ के पास पहुंच गए जहां कालिया रहता था। सिपाहियों ने देखा कि रानी के हार के पास एक बड़ा काला सा सांप बैठा है। ये देखते ही रानी के सिपाहियों ने कालिया सांप को मार डाला और रानी का हार निकाल लिए। रानी का हार मिल जाने के बाद रानी के सिपाही महल की तरफ लौट गए। टुनी चिड़िया ये सब कुछ होते हुए अपने घर से देख रही थी। कालिया सांप के मर जाने के बाद टुनी चिड़िया खुश हुई कि अब उसके अंडों को कोई नहीं खाएगा। कुछ दिनों बाद टुनी चिड़िया ने फिर से अंडे दिए। कुछ दिनों बाद अंडों से बच्चे बाहर निकल आए। अब टुनी चिड़िया अपने बच्चों के साथ खुशी खुशी रहने लगी। कुछ दिनों बाद टुनी चिड़िया के बच्चे अब टुनी के साथ उड़ान भरने लगे। अब टुनी चिड़िया अपने परिवार के साथ खुशी खुशी से रहने लगी।